दोस्तों आई फ्लू के चलते हुए सेफ्टी बढ़ती जा रही है और मैंने भी चश्मा लगा लिया है। अच्छा, ये कौवा काव काव बड़ा कर रहा है। क्या आपने कभी कोशिश करी है इस कौवों को बुलाने की? चलिए आइए, एकता दिखाऊंगा तो मैं इनकी, देखो। ठीक है। बेटे बेटा मौज कर दी। क्या बात है सर। वीडियो पसंद आई तो नीचे दिख रहे लाल बटन को जल्दी दबाएं और हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए मिलते हैं हम आपसे आगे की वीडियो में।